Hello Friends, Technical विदुरवशी में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे Excel के Most Powerful Tool Add-Ins की जिसकी Help से हम अपने Work को और भी आसान बना सकते हैं तो जैसे ही हम Insert Tab पर क्लिक करेंगे तो हमें Get Add-Ins बटन शो होगा जैसे ही हम इस बटन पर क्लिक करेंगे तो Office Add-Ins की एक Window Open हो जाएगी यहां हमें Add-Ins की एक Large Category देखने को मिलेगी जैसे CRM, Data Analytics, Document Review, Editor Specs, Education, Financial Management, Maps and Feeds ऐसे ही यहां पर बहुत सारी Category हैं जिनको हम अपनी जरूरत के According Excel Sheet में Add कराके अपने Work को Easy बना सकते हैं For Example, जैसे हमारे पास एक Sheet है जिसमें हमारे पास कुछ Employees के Names है और उनका Address दिया है अब हमें इन सभी Employees की Date of Birth फिल करनी है अगर हम Type करके सबकी Date of Birth फिल करेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा तो इसके लिए हम Insert में जाकर Get Addents बटन पर क्लिक करेंगे एक चीज का हमें ध्यान रखना है जब हम Addents यूज करेंगे तो हमारे कंप्यूटर में Internet एक्टिव होना चाहिए तो अब यहां सर्च बॉक्स में Date टाइप करके सर्च करेंगे तो जैसे ही हम सर्च करेंगे हमारे सामने Mini Calendar Add Date Picker का एक Add-in शो होने लगेगा यहां Add बटन पर क्लिक करके इसको Add कर लेंगे तो देखिए हमारे सामने केलेंडर की एक Window शो होने लगी है अब जिस भी सैल में हमें Date इंसर्ट करानी है उस पर क्लिक करके जो भी Date हमें इंसर्ट करानी है उस पर क्लिक कर देंगे Date इंसर्ट हो जाएगी देखिए यह है Date इंसर्ट करने का एक Simple और Fast Method है जो Excel में बहुत कम लोगों को पता होता है अगर आपको Time इंसर्ट कराना है तो Time बाले बटन पर क्लिक करके Time इंसर्ट करा सकते हैं इससे आपकी कंप्यूटर का Current Time सैल में इंसर्ट हो जाएगा यहाँ नीचे कैलेंडर की अलग सैटिंग दी हुई है इस बाले बटन पर क्लिक करने पर हमें Week Numbers का पता चल जाएगा यहाँ से कैलेंडर की सैटिंग चेंज हो जाएगी यहाँ से कैलेंडर की थीम चेंज कर सकते है यहाँ से कैलेंडर के साइस को छोटा बड़ा कर सकते है Friends ऐसे बहुत सारे आइडिंस हैं जिनका यूज हम अपनी Excel शीट में अपनी नीट के अकॉर्डिंग कर सकते है आज के लिए बस इतना ही Next वीडियो में कुछ और नया सीखेंगे तो मिलते हैं Next वीडियो में जैहिन